हो दुकानदार भाई हमारे जल्दी जल्दी सामान में से लावता। अच्छा हो ई करिया प्लास्टिक में कथी जाई थे आज? हो 9 दिन खट्टा मीठा फीका खाई खाई हमार हालत हो गया पूरा रद्दी। वैसे ले लिया और 1.5 किलो मुर्गा का हड्डी। और आज हो गई दशहरा तो लगे थे कि खसिए मुर्गा का से लोग के रहते सहारा। वाह वाह वाह।